नॉर्मल करना। ऐसा कैसे कर सकते हो? तुम ऐसा कैसे कर सकती हो महिमा? क्यों किया तुमने ये सब? तुम इस लेवल तक कैसे गिर सकती हो महिमा? इतना मुझे तुम पे तभी शक हो गया था जब करुण ने गिफ्ट बॉक्स पे लगे उन रिबन के कलर्स की बात की थी, पर तभी मैंने जानी थी। लेकिन तुम्हारे फोन पे बाकी उनका कॉल है। I guess भगवान भी चाहते थे कि तुम्हारी सच्चाई सबके सामने आए। उस वक्त तुम बाथरूम में थी। उस फैक्ट्री ओनर से बात की। फ्लैश फ्लैश मोन्टाज, थोड़ा फास्ट स्टोरी मोमेंट्स, थोड़ा ब्रीदिंग फास्ट स्टोरी मोमेंट्स थोड़ा, और अर्जुन थोड़ा 10 सेकंड और एंड एक्शन। कंटिन्यू। Enough, महिमा, enough! बहुत सारी तुम्हारी फालतू की मैं। अब मैं तुम्हें इस घर से निकाल के ही मानूंगा। नहीं, इसका क्या है फ्रीज? In 3, 2, 1 and action. Enough, महिमा, enough! बहुत हो गया तुम्हारा। इस बार मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। नहीं छोड़ूंगा। सॉरी अर्जुन, मुझे प्लीज माफ कर दो अर्जुन। मैंने जो कुछ भी किया, मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहती थी अर्जुन। मैं सिर्फ काश्मीर से इंतजार की थी। बस भाई, बस करो। बहुत सुन लिया तुम्हारा झूठ। बार बार झूठ बोलना, बार झूठ बोलना। नहीं सुनना चाहता मैं तुम्हारे मुंह से और झूठ। झूठ का तुम्हारे मुंह से मैं सुनना ही नहीं चाहता। सुनना तो दूर की बात, तुम्हारी शक्ल नहीं देखना चाहता, तुम्हारा चेहरा नहीं देखना चाहता। जिस गेट आउट ऑफ हाउस। निकलो तुम। मेरे घर से निकलो तुम। निकलो मेरे घर से। निकलो।